अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू फ्लेवर फीस्ट बाय शिज़ा। आज मैं आपसे कफ़ रेमेडी शेयर करूंगी, बहुत ही इफ़ेक्टिव। मैंने फ्रेश वन एप्पल लिया है, उसके अंदर 35 टू 30 लौंग्स लगा के, लौंगे जो होती हैं वो लगा के मैंने उन्हें एक हवादार जगह पे ढक के रख दिया है 1 वीक के लिए। 1 वीक के लिए मैंने रख दिया तो एप्पल ब्राउन हो गया और जो एप्पल का सारा रस था वो लौंग में आ गया और लौंग जो है अपने साइज़ से डबल हो गई। मैंने फिर उस एप्पल को डिस्कार्ड कर दिया, लौंगों को निकाल के ड्राई रोस्ट कर लिया 5 मिनट्स के लिए, 3 to 4 मिनट्स के लिए मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया। जब वो ड्राई रोस्ट हो गई तो उन्हें मैंने कोल्ड किया और अच्छी तरह जो है ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर लिया। अच्छी तरह हम ब्लेंड करके इसे एयर टाइट कंटेनर में रख लेंगे। जब भी हमें यूज़ करना होगा 1 टेबल स्पून हम हनी लेंगे, उसमें 1 पिंच हम लौंग का पाउडर डालेंगे, अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इसे हम बड़ों को, बच्चों को, बूढ़ों को, सबको दे सकते हैं। इस वेदर में के लिए ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है और सिंपल 3 इंग्रेडिएंट से बन के ये तैयार हो जाती है और बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। आप लोग ज़रूर इस रेमेडी को ट्राई करें और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़। और अब तक आपने अगर मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लें, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर लें। थैंक्स फॉर वाचिंग।